Hello everyone. Today we will start our next topic known as importance of management. As we have already studied about what is management, then we have studied about the characteristics of management, then objective of management. Now today we will start our importance. Why management is so important? We will study in these 5 points and we will go with a detailed explanation on this. Today, management is essential for every business, every common people, every individual, as we have already studied in this. Now, we go with the topic known as achieving group goals. Achieving group goals. Group goals means management create teamwork and coordination in the group. Managers give common direction to individual efforts in achieving the overall goals of the organization. It means that in the end, you have a common goal to achieve organizational goal. For example, I am having a target to get my organization well established in national market and then international market also. So I have to work on for the national market and then international market, and then we have to go forward and forward and forward. We need to make all the groups to make a same target. Different groups are available like finance, purchase, sales, then branding. Different brands are available, different groups are available. They are sitting, arranging themselves, they are planning according to that. And management needs to make a systematic structure to fulfill their desired goal. In the end, individual has to work for organizational benefit itself. Hope so you will be understanding this. Increasing efficiency. Management increase efficiency by using resources in a best possible manner to reduce cost and increase productivity. We have studied about efficiency. कम समय में अच्छे से अच्छा प्रोडक्ट बनाना और मार्केट में लेके आना, इसको हम लोग एफिशिएंसी कहते हैं. तो एज ए मैनेजर आई हैव टू चूज द परफेक्ट प्रोडक्ट, परफेक्ट पर्सन फॉर द परफेक्ट प्रोडक्ट itself. They make use as that product with the minimum wastage. कम खर्चा करके या कम वेस्टेज करके उस प्रोडक्ट को कंप्लीट कर सकते हैं. इसीलिए हम लोग इंक्रीज एफिशिएंसी में यूज करते हैं. नेक्स्ट पार्ट इज क्रिएटिंग डायनामिक ऑर्गेनाइजेशन. क्योंकि मैनेजमेंट जो होता है उसके अंदर सिस्टम जो है वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रक्चराइज होता है. तो डायनामिक का मीनिंग यहाँ पर ऐसा ले सकते हैं हम कि इट कैन बी चेंज्ड क्विकली एनी टाइम. द मैनेजमेंट हैज टू बी देयर फॉर दिस डायनामिक चेंज. Unconditional change, like COVID has arrived, the companies has to plan according to now. As you know that 50%, 30% employees are being called up for the job purpose. Dynamic means the organization has to go on according to the systematic way. Here it has been written, management helps the employees overcome their resistance to change and adapt as per changing situation to ensure its survival and growth. जैसे जैसे चेंजेस आते जाते हैं उसी तरह से उसको एडजस्ट भी करना पड़ता है. तो अगर मैनेजर अपनी ऑर्गेनाइजेशन की स्ट्रक्चर को प्रॉपरली मैनेज करके लेके चलता है, सिस्टमैटिक लेके चलता है, तो वो ऑटोमेटिकली कोई भी चेंजेस या एनवायरनमेंट चेंजेस को वो अडेप्ट कर लेता है. इसीलिए यहाँ पे वर्ड यूज किया गया है adapting as per changing situation. Next part is achieving personal objective. ये एकदम सिंपल सा लॉजिक है. लास्ट टाइम हमने ऑब्जेक्टिव में पढ़ा था. पर्सनल ऑब्जेक्टिव में आप अगर ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव के लिए वर्क करते हो, एक कॉमन गोल जब आप बनाते हो तो ऑटोमेटिकली आप पर्सनल ऑब्जेक्टिव को भी फुलफिल कर देते हो. आप अपने खुद के लिए भी बिजनेस के अंदर काम करते हो, फिर बाद में आपकी पोजीशन ऑटोमेटिकली ग्रो होने लगती है. नेक्स्ट पार्ट इज डेवलपमेंट ऑफ सोसाइटी. ये भी आपने पढ़ा था ऑब्जेक्टिव के अंदर. जब मैनेजमेंट सिस्टम आपका प्रॉपर होता है तो आप अलग अलग चीज़ें करना शुरू कर देते हो. जैसे गुड क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट आप मार्केट में लेके आते हो तो कस्टमर उसको परचेज करता है विद द मिनिमम फेयर प्राइस. आप उसको रिड्यूस भी बोल सकते हो या फिर रीजनेबल प्राइस भी कह सकते हो. उसके बाद में आप एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी क्रिएट करते हो. फिर अलग अलग न्यू टेक्नोलॉजीज आप मार्केट में लेकर आते हो जिससे कस्टमर आपसे अट्रैक्ट होता है.
तो ये 5 पॉइंट हम लोगों ने इंपॉर्टेंस में देखा है। पहला है अचीविंग ग्रुप गोल, इंक्रीजिंग एफिशिएंसी, क्रिएटिंग डायनामिक ऑर्गेनाइजेशन, अचीविंग पर्सनल ऑब्जेक्टिव, डेवलपमेंट ऑफ सोसाइटी। ये है इंपॉर्टेंस ऑफ मैनेजमेंट। अब हम नेक्स्ट टॉपिक पे जाते हैं जिसका नाम है मैनेजमेंट एज एन आर्ट, बट ये एक नेचर ऑफ मैनेजमेंट है। तो नेचर ऑफ मैनेजमेंट के अंदर जब हम लोग जाते हैं तो 3 पार्ट इसके अंदर आपको पढ़ने हैं, मैनेजमेंट एज एन आर्ट, मैनेजमेंट एज एन साइंस, मैनेजमेंट एज ए प्रोफेशन। तो हम स्टार्ट करते हैं मैनेजमेंट एज एन आर्ट। अब मैनेजमेंट एज एन आर्ट है क्या, वो समझना है आपको। Art refers to skillful and personal application of existing knowledge to achieve desired result। अब इसको हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। आर्ट एक तरह का स्किलफुल एनवायरनमेंट में आप उसको बहुत ज़्यादा देखते हो, ध्यान रखते हो। पर्सनल एप्लीकेशन, आपके पास एग्जिस्टिंग नॉलेज है, उसको आप पर्सनलाइज करते हो, खुद क्रिएट करते हो, और क्रिएट करने के बाद में आप डिजायर रिजल्ट तक के लिए वर्क ऑन करते हो। इसको हम लोग कहते हैं आर्ट। फॉर एग्जाम्पल एक्टर को पता है कि वो एक्टिंग कर सकता है, लेकिन एक्टिंग करने के अलग अलग वेज होते हैं, इमोशंस, लव एंड देन अफेक्शन, फाइट एक्शन। एवरीवेयर रिक्वायर्स लिटिल बिट स्किल एंड पर्सनल क्रिएटिविटी। तो क्रिएटिविटी यहाँ पे रिक्वायर्ड है। इट कैन बी एक्वायर्ड थ्रू स्टडी, ऑब्जर्वेशन एंड एक्सपीरियंस। आप इसको कैसे अडेप्ट कर सकते हो? अडेप्ट करने के लिए पहला कंडीशन है स्टडी, पढ़ना जरूरी है। दूसरा ऑब्जर्वेशन, दूसरा काम कैसे कर रहा है उसको देख के ऑब्जर्व करना। एक्सपीरियंस, आप जितना ज़्यादा काम करते जाते हो उतना ज़्यादा आपका एक्सपीरियंस भी बढ़ता जाता है। तो इसीलिए यहाँ पे ये 3 वर्ड को हाईलाइट किया गया। अब हम लोग शुरू करते हैं फीचर्स ऑफ एन आर्ट। पहला पॉइंट मैंने यहाँ पे लिखा है एग्जिस्टेंस ऑफ थियोरेटिकल नॉलेज। हर सिस्टम में आर्ट के अंदर सबसे पहला पार्ट ये है कि आपको सिस्टमैटिक एंड ऑर्गेनाइज स्टडी पता होनी चाहिए। कौन सी सोर्सेस आपके पास अवेलेबल है, कौन सी सोर्स को आपको कंपल्सरी पढ़ना है, कौन सी चीज़ों को आप थियोरिकल नॉलेज के बेस पे आप आगे ले जा सकते हो, ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। अब एग्जिस्टिंग के अंदर अगर आप देखोगे तो चार्टेड अकाउंटेंट जो होते हैं वो नॉर्मली स्टडी करते हैं थ्योरेटिकल बेस। थ्योरेटिकल बेस के बाद में वो एक एग्जाम क्लियर करते हैं। एग्जाम क्लियर करने के बाद वो आगे बढ़ते हैं फॉर अनदर ऑडिट पर्पस। जब सेकेंड ईयर जब आता है तो वो ऑडिट में प्रैक्टिकली काम करते हैं। तो ऑडिटर्स भी कुछ पहले थियोरेटिकल टर्म्स पूरा पढ़ते हैं, फिर बाद में प्रैक्टिकली कंपनी के लिए काम करते हैं, उसके बाद फिर वो आगे सोचते हैं क्या करना है नेक्स्ट पार्ट इज पर्सनलाइज एप्लीकेशन। जब आपके पास नॉलेज आ जाता है, थियोरी हो जाती है, तो आप अपनी खुद की क्रिएटिविटी या अपनी आइडियोलॉजी के बेस पे एक नई स्ट्रेटेजी बना देते हो। तो मैनेजमेंट के अंदर हर इंडिविजुअल अपने इसमें यूनिक पर्सन, वो अपनी सोच, अपनी आइडियोलॉजी अलग अलग तरीके से इसको अप्लाई करता है। तो उसी बेस पे हम उसको कहते हैं पर्सनलाइज एप्लीकेशन। थर्ड पॉइंट लिखा है बेस्ड ऑन प्रैक्टिस एंड क्रिएटिविटी। अब यहाँ पर हम लोग ऐसा ही कह सकते हैं कि जब थियोरेटिकल नॉलेज आ जाता है, आपके पास क्रिएटिविटी आ गई, तो आप एज एन पर्सन इसको प्रैक्टिस करते रहते हो। जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ज़्यादा आप क्रिएटिविटी लेके जाओगे। इस बेस पे अब आता है नेक्स्ट पॉइंट, मैनेजमेंट एज एन साइंस। मैनेजमेंट एज एन साइंस अल्टीमेटली आपने वर्ड सुना होगा, नेक्स्ट स्टैंडर्ड आप पढ़ते हो, इसके अंदर आप देखते हो रिपीटेड एक्सपेरिमेंट्स होते रहते हैं, नॉलेज आते रहता है, लेकिन वो एक पर्टिकुलर थियोरी पे ही होते जाता है। जिस किसी ने एक ने स्टार्ट किया था एक्सपेरिमेंट, अब उसको 1000 टाइम्स 2000 टाइम्स 3000 टाइम्स रिपीट करते जाते हैं। तो इसीलिए यहाँ पे एक और वर्ड यूज किया है मैनेजमेंट एज अ साइंस। अब मैनेजमेंट एज साइंस है क्या एग्जैक्टली? Science is a systematic body of knowledge that is based on general trust which can be tested anywhere, anytime। हर कोई आप देख सकते हो, फॉर एग्जाम्पल हर कोई एक्सपेरिमेंट करते रहता है, और एक्सपेरिमेंट करते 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 वो सक्सेस हो जाता है। इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन, कंप्यूटर जनरेशन, एक पर्सन जब स्टार्ट करता है तो फेल होता है, फेल होते होते वो कंटिन्यूसली एक्सपेरिमेंट करते रहता है, फिर इन दी एंड वो उसको मैनेज कर लेता है। तो मैनेजमेंट एज एन साइंस क्यों या किस लिए कहा गया है? यहाँ पे मैनेजमेंट के अंदर आप सिस्टमैटिक बॉडी ऑफ नॉलेज को अप्लाई करते हो, उसके साथ में आप इसको एनी टाइम इस्तेमाल कर सकते हो और कहीं पे भी इस्तेमाल कर सकते हो। इसलिए मैनेजमेंट एज एन साइंस का वर्ड टाइटल यहाँ पर किया हुआ है।
अब यहाँ पे देखते हो फीचर्स, सिस्टमैटिक बॉडी ऑफ नॉलेज। सिस्टमैटिक बॉडी ऑफ नॉलेज के अंदर आप प्रिपेरेशन करते रहते हो, एक्सपेरिमेंट करते रहते हो और इन दी एंड आप सक्सेस की तरफ जाते हो। नेक्स्ट पार्ट आपको दिया है प्रिंसिपल बेस्ड ऑन एक्सपेरिमेंट एंड ऑब्जर्वेशन। कंटिन्यू सेम टॉपिक मैनेजमेंट के अंदर आपको ऑब्जर्वेशन करते रहना है जब तक आप फुलफिल्ड डिजायर को कंप्लीट नहीं कर देते। यूनिवर्सल वैलिडिटी, एज यूजुअल साइंस हर जगह एप्लीकेबल है, यूनिवर्सल एप्लीकेबल है, इसलिए यहाँ पे वर्ड यूज है यूनिवर्सल वैलिडिटी। तो साइंटिफिकली प्रिंसिपल ये जो है मैनेजमेंट एज एन साइंस, ये हर जगह एप्लीकेबल है। बहुत सारे लोग कंफ्यूज रहते हैं कि मैनेजमेंट एज एन आर्ट है या साइंस है। इट इज बोथ, इट इज एन आर्ट ऑल्सो, इट इज एन साइंस ऑल्सो। आर्ट इसलिए क्योंकि यहाँ पे क्रिएटिविटी भी आती है, साथ साथ में साइंस इसलिए क्योंकि यहाँ पे थियोरी भी इन्वॉल्व है, और थियोरी इन्वॉल्व होने की वजह से लोग ज़्यादा उसको और ज़्यादा एप्रिशिएट करते हैं। एक्सपेरिमेंट कंटिन्यूस चलते रहते हैं, इसलिए इसको हम लोग प्रोफेशन में इसको हम लोग एज इट इज कह सकते हैं कि दिस इज द पार्ट ऑफ साइंस एंड आर्ट। मैनेजमेंट में ये दोनों पार्ट इम्पॉर्टेंट है। अब थर्ड पार्ट जब हम चलते हैं तो वो है मैनेजमेंट एज ए प्रोफेशन। अब प्रोफेशन क्या है? प्रोफेशन इज नथिंग बट इट इज एन ऑक्यूपेशन विद ए स्पेशल नॉलेज एंड स्किल, जैसे डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, टीचर्स एंड देन टेक्नीशियन। Everywhere the person who is self-employed with the help of their special knowledge and skill, they are known as professional. अब इनके अंदर एग्जाम्स देना, इनकी पढ़ाई करना, ये सब अलग अलग रिस्ट्रिक्टेड एरियाज हैं। एग्जाम्पल चार्टेड अकाउंटेंट, डॉक्टर, ये लोगों के लिए लेवल्स अलग अलग है, पढ़ाई भी अलग अलग है और स्ट्रीम भी अलग अलग चलती है। तो इसीलिए यहाँ पे वर्ड यूज किया गया है स्पेशलाइज्ड नॉलेज एंड स्किल्स आर रिक्वायर्ड इन एंट्रिंग रिस्ट्रिक्शंस। अब यहाँ पे प्रोफेशन की बात मैंने आपको एग्जाम्पल में कहा डॉक्टर के लिए स्ट्रीम चाहिए साइंस के साथ में फिर बाद में वो एग्जाम देते हैं, एंट्रेंस एग्जाम डॉक्टर के लिए, और फिर बाद में उसकी खुद की एक लोकल बॉडी कोड ऑफ कंडक्ट होता है, उसको फॉलो करते हैं एंड दे कंटिन्यूसली फॉलो ऑन दैट रूल्स एंड रेगुलेशंस एंड दे बिकम अ डॉक्टर। तो उसी बेस पे हम प्रोफेशन की बात करते हैं। अब इसके फीचर्स हम देखते हैं। देयर आर 5 फीचर्स। वेल डिफाइंड बॉडी ऑफ नॉलेज, हर प्रोफेशन के अंदर एक स्पेसिफिक बॉडी ऑफ नॉलेज दिया हुआ है। एग्जाम्पल अगर हम ले रहे हैं, मैंने आपको कहा कि डॉक्टर के लिए साइंस लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। साइंस एक प्रोफेशनल बेस्ड, अब जब साइंस लेते हो डॉक्टर बनने के लिए आपके पास बहुत सारे टर्म्स, रूल्स एंड रेगुलेशंस, एग्जाम्स फॉलो करने होते हैं। एग्जाम्स फॉलो करने के बाद आगे बढ़ते हैं। बेटर एग्जाम्पल में आपके लिए और भी ले सकता हूँ, वो है चार्टेड अकाउंटेंट। चार्टेड अकाउंटेंट के लिए CPT का एग्जाम देना कंपलसरी है। उसका बेस जो होता है वो कॉमर्स से होता है, अकाउंट्स कंपलसरी सब्जेक्ट होना चाहिए, वो कंटिन्यूसली आगे बढ़ता जाए। CPT क्लियर होने के बाद में 1 साल तक वो IPCC के लिए एग्जाम के लिए तैयारी करता है, IPCC 1, IPCC 2। फिर उसके बाद में उसके अंदर ऑडिटिंग करता है, ऑडिटिंग करने के बाद में वो जो फील्ड पे जाता है उसके बाद में फिर वो आता है, फिर फाइनल एग्जाम देता है। एग्जाम्स क्लियर करने के बाद ही वो प्रोफेशनल कंसीडर किया जाता है, उसके पास सर्टिफिकेट होता है, वो चार्टेड अकाउंटेंट प्रैक्टिस कर सकता है। डॉक्टर के पास सर्टिफिकेट होगा तो वो डॉक्टरी प्रैक्टिस कर सकता है। नेक्स्ट पार्ट इज रिस्ट्रिक्टेड एंट्री। इन प्रोफेशन लाइक CA, डॉक्टर, एवरीवन कैन नॉट बी जॉइनिंग दैट स्ट्रीम, हर किसी के लिए नहीं होता, वो लिमिटेड लोगों के लिए, कम लोग ही वहाँ पे पढ़ाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे दिया द एंट्री ऑफ एवरी प्रोफेशन is restricted to examination and to some minimum educational qualification. Simple sir, educational qualification is also important and exam को clear करता है कि नहीं करता वो भी बहुत ज़्यादा important है। Next part is professional association. अब professional association क्या होता है? It is registered with the government or it is affiliated with a professional body association. Chartered accountant के लिए ICAI, डॉक्टर के लिए फिर मेडिकल का एक बहुत बड़ा इंस्टीट्यूट होगा, वहाँ से एक हॉस्पिटल को रजिस्टर होना जरूरी होता है या इंस्टीट्यूट को रजिस्टर होना जरूरी होता है। तो उसके अंदर नॉर्मली फ्रेम होता है कोड ऑफ कंडक्ट। कोड ऑफ कंडक्ट क्या होता है? टर्म्स एंड कंडीशंस, ये सब कुछ वहाँ पे रिलेटेड होता है एज ए प्रोफेशन। एथिकल मीन्स जेन्युइन, कोड ऑफ कंडक्ट। अब जेन्युइन की बात करते हैं तो हर मेंबर जो इस एफिलिएशन से ज्वाइंट होता है वो नॉर्मली कोड ऑफ कंडक्ट को फॉलो करता है एज अ गाइड। अब जब गाइड की बात करते हैं तो
डॉक्टर कोई पेशेंट को मना नहीं कर सकता, चार्टेड अकाउंटेंट कोई फ्रॉड नहीं कर सकता। ये प्रोफेशनल कोड ऑफ कंडक्ट के अंदर मेंशन किया गया है। अगर इन केस सम योर गोल्स अनएथिकल, तो उसके लिए लाइसेंस कैंसिल होना जरूरी हो जाता है। अगर पकड़ा जाता है या फ्रॉड केस में पकड़ा जाता है तो उसका लाइसेंस या प्रैक्टिस कैंसिल हो जाता है। सर्विस मोटिव प्रोफेशन में मोस्ट ऑफ टाइम द पर्सन हु टेक्स द जॉब एज एन स्किलफुल प्रोफेशन दे गो फॉर सर्विस मोटिव। चार्टेड अकाउंटेंट नॉर्मली वो ऑडिट करने के लिए, साइन करने के लिए चार्ज करता है। इलेक्ट्रिशियन आपके घर पे आके जब इलेक्ट्रिसिटी लगाता है तो वो भी आपके इधर चार्ज करता है। इवन डॉक्टर, जब आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो मेडिकल टर्म्स में आपकी चेकिंग करता है। चेकिंग करने के बाद में वो आपसे सर्विस चार्ज लेता है। उसके बाद में हम यहाँ पे ऐसा कह सकते हैं कि प्रोफेशन जो है वो नॉर्मली फुल फ्लेज मैनेजमेंट कंसिडर नहीं किया जाता है। यहाँ पे कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं। आइडियोलॉजी, क्रिएटिविटी के बारे में इतना ज़्यादा डिस्कस नहीं किया जाता, लेकिन मैनेजमेंट इज एन आर्ट एंड साइंस। ये दोनों ही टर्म्स के अंदर आप क्रिएटिविटी की बात करते हो तो मैनेजमेंट में वो दोनों चीज़ें अवेलेबल है। कुछ टाइम बाद में प्रोफेशन के अंदर भी हम लोग मैनेजमेंट को फुल फ्लैश देख सकते हैं। आई होप यू वुड हैव अंडरस्टूड। विल सी नेक्स्ट लेक्चर in next video. The terms will be levels of management, functions of management and coordination. These three topics will be there in next lecture. Thank you. Have a wonderful day.